अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो मौसम बहुत ही अच्छा लगा था, मैंने कहा छत पे ज़रा घूम के आते हैं। तो मैं अभी छत पे आ गई हूँ और यहाँ से गाइस आपको याद है उस दिन मैं गई थी, पर यहाँ पे मैं दोबारा जाने लगी। उस दिन मैं गई नहीं थी सही तरह से, जैसे गिर गई थी। तो अब मैं इधर दोबारा जाने वाली हूँ। लेट्स गो। पहुँच तो हम चुके हैं बड़ी जद्दोजहद करके। अब इधर से व्यू देखें गाइस आप, तो स्ट्रीट व्यू आ रहा है। ओके बाय। तो फॉलो, सब्सक्राइब, लाइक जो भी करना है प्लीज़ कर दें एंड सपोर्ट मी। बाय।